Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to Nine's Knowledge Wall. Today's topic is very interesting, non-respiratory movement. So before we begin, don't forget to like, share and subscribe to my channel. Let's start it. तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है नॉन रिस्पायरेटरी मूवमेंट्स। तो इसे कैसे हम एक्सप्लेन करें? सांस लेने के आम अमल जैसा कि इंस्पायरेशन एंड एक्सपायरेशन जो कि नॉर्मल ब्रीदिंग है, इसके अलावा जो हवा की हरकतें होती है उन्हें नॉन रिस्पायरेटरी मूवमेंट्स कहा जाता है। जब हम सांस लेते हैं तो आम तौर पर दो हरकत होते हैं, इंस्पायरेशन एंड एक्सपायरेशन, जिसे नॉर्मल ब्रीदिंग कहा जाता है। लेकिन इसके अलावा जो कुछ और फ़िज़ाई हरकत होते हैं उन्हें नॉन रिस्पायरेटरी मूवमेंट्स कहा जाता है। ये भी फेफड़ों से ताल्लुक़ रखती है, लेकिन इनका मकसद सांस लेना नहीं बल्कि ये डिफेंस करता है कि इसको जिस्म का दिफा यानी रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट्स को ये दिफा देता है। तो इसके बहुत सी एग्जांपल है, जैसा कि कफिंग हुआ, स्नीजिंग हुआ, लाफिंग हुआ, क्राइंग, हिकअप्स, हिचकियामी। इसके अलावा तो आज हम सिर्फ एक्सप्लेन करेंगे कफिंग को और स्नीज को। तो लेट्स स्टार्ट। जो कफ है वो क्या है? जब हम गहरी सांस लेते हैं तो ग्लॉटिस अचानक बंद हो जाता है, जिसकी वजह से एयर हमारे फेफड़ों में चली जाती है और वहाँ एक्सपेल होकर बहुत प्रेशर के साथ आती है और हमारे ग्लॉटिक्स को स्ट्राइक करती है। तो ग्लॉटिक्स को स्ट्राइक करने की वजह से वो सडन ओपन हो जाता है और जो ओव्यूला है, ओव्यूला एलिवेशन एंड क्लोजिंग एयर पैसेज, इसका मतलब ये है कि जो ओव्यूला है जिसे हम छोटी ज़बान भी कहते हैं वो अपर रिस्पायरेटरी ट्रैक यानी नोज़ नेज़ल कैविटी को बंद कर देती है, जिसकी वजह से एयर एक्सपेल होकर माउथ से बाहर की तरफ जाती है। तो ये फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस हुआ। कफ क्लियर्स लोअर रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट। इसका मतलब क्या है? तो इसका मतलब ये है कि ये निचले रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट को साफ़ करता है, क्योंकि जो नेज़ल कैविटी है वो अपर रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट में आता है और ओव्यूला उसको बंद कर देता है। स्नीज़ अगर आपने कफ का समझ लिया तो ये सेम वही स्टोरी है, सिर्फ जो ओव्यूला है वो नेज़ल कैविटी की बजाय ओरल कैविटी बंद कर देता है और हवा सारा का सारा जो होता है वो नेज़ल कैविटी से होकर नॉस्ट्रिल से बाहर की तरफ जाता है। तो इसे अपर रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट को ये क्लियर करता है, क्योंकि जो कि ये नेज़ल कैविटी से हवा निकलती है, इसकी वजह से ये अपर रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट को साफ़ करता है। इसे भी फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस कहा जाता है। थैंक्स ऑल ऑफ़ यू।